الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك لعلى خلق عظيم صدق الله المولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين المبين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والآمنين والحمد لله رب العالمين اسٹیج پہ تشریف فرما آج کے اس عظیم الشان نعتیہ مشاعرے کے صدارت فرمانے والے استاذ الحفاظ حضرت حافظ و قاری عزیز الرحمن صاحب قبلہ عزیزی مدظل له العالی والنورانی برکاتم العلیہ والقدسیہ و اس عظیم الشان جلسے کی نقابت کرنے والے جناب حضرت ریاض نعمانی صاحب قبلہ مدظل له العالی والنورانی برکاتم العلیہ والقدسیہ و جملہ مدحان رسول اسٹیج پر بیٹھے ہوئے علاقے کے تمام معزز و محترم سامعین سامنے کرسیوں پر بیٹھے ہوئے اور دائنی طرف کرسیوں پر بیٹھے ہوئے اور جگہ نہ ملنے کی وجہ سے گلیوں میں کھڑے ہونے والے تمام ہمارے پیارے پیارے اسلامی بھائی چھوٹے پیارے بچوں گھر میں بیٹھ کر سننے والے عزت مآب خاطر اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے جی لگا کر سب سے پہلے ہم اور آپ دونوں عالم کے تاجدار احمد مختار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بیکس پناہ میں حدیث درود پاک پیش کر لیں پڑھیں با آواز بلند اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ و اصحابہ و بارک و سلم صلو علیہ صلاة و سلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک مرتبہ سب مل کر نبی اور آل نبی پر درود شریف پڑھ لیجئے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلو علیہ صلاة وسلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فیض و برکت کے واسطے ایک مرتبہ اور درود شریف پڑھ لیں اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم محترم حضرات آپ لوگوں کی تعداد ماشاءاللہ بہت زیادہ ہے اگر یوں کہا جائے کہ تعداد کے حساب اعتبار سے لوگوں کی آمد کے اعتبار سے یہ نعتیہ مشاعرہ کامیاب ہوا تو اسے کامیاب کہا جائے گا مگر میری نگاہ دیکھ رہی ہے کہ اتنے لوگ یہاں پر کھڑے ہیں بیٹھے ہیں اس کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو محفل جشن میلاد النبی میں تشریف تو لائے مگر اس حال میں لائے
कि उन्हें ये शऊर भी नहीं कि हम नबी की महफिल में जा रहे हैं, नबी की नात सुनने जा रहे हैं, अल्लाह की हम्द सुनने जा रहे हैं, तिलावत कुरान सुनने जा रहे हैं, हम दीन इस्लाम का पैगाम सुनने के लिए जा रहे हैं, अपने नबी के सीरत व किरदार को सुनने के लिए जा रहे हैं, तो जाने से पहले कम से कम हम अपने आप को बावजू कर लें और इस्लामी लिबास में हो जाएं। कम से कम इस्लामी लिबास नहीं तो अपने सर पर हम टोपी तो जरूर रख लें। मगर हाल ये है, इतने लोग यहां पर बैठे हैं जिनके सर नंगे हैं, सरों पर टोपी नहीं, नंगे सर चले आ रहे हैं। ऐ लोगों, मैं एक मिसाल आपको देता हूं। एक बच्चा है, घर से निकलता है, लोग मोहल्ले में पूछते हैं कहां जा रहे हो, कहां जा रहे हो, क्या करने के लिए घर से निकले हो। मगर जब वही बच्चा कुछ बड़ा होता है और उसके वालिद उसे स्कूल में लेकर के जाते हैं, पहला दिन है, प्रिंसिपल से कहा ये मेरा बच्चा है, 4 साल का हो गया है, पढ़ने के लायक हो गया है, एडमिशन करवाने के लिए आया है। कहा ठीक है, एडमिशन हो जाएगा, मगर मेरे स्कूल के कुछ कवानीन हैं, कुछ यहाँ के ड्रेस कोड हैं, उनकी पाबंदी करनी पड़ेगी आपको। कहा क्या है? कहा बच्चा अपने लिबास में नहीं आ सकता है जो घर में पहनता है, फला कलर की शर्ट, फला कलर की पैंट, फला कलर का जूता, फला रंग का मोजा, इस तरीके की टाई, ऐसा बेल्ट, इस तरीके का बैज, ये तमाम चीजें इन्हें हर रोज स्कूल के मुताबिक पहन करके आना पड़ेगा। उसके वालिद ने कहा मुझे मंजूर है, एडमिशन हो गया, तमाम कपड़े उसके आ गए। दूसरे दिन वही बच्चा अपने बाप की उंगली पकड़कर स्कूल जा रहा है, आज कोई सवाल नहीं कर रहा है, गली के वही दादा, वही चचा, वही भाई, वही दोस्त, वही अहबाब जो रोजाना पूछा करते थे कहां जा रहे हो, किधर जा रहे हो, क्यों निकले हो, क्या लेने जा रहे हो, आज वो लड़का अपने बाप की उंगली पकड़ के चल रहा है, कोई उससे सवाल नहीं कर रहा है। मैंने पूछा वो सवाल करने वालों, रोजाना तुम ये बच्चे के निकलने पर सवाल करते थे, आज सवाल क्यों नहीं कर रहे हो, क्यों नहीं पूछ रहे हो, ये जा कहां रहा है? जवाब देने वाले ने कहा रब्बानी मियां, आज पूछने की जरूरत नहीं है, आज बताने की जरूरत नहीं है। कहा क्यों? कहा इसलिए कि आज ये पढ़ने जा रहा है, और सिर्फ पढ़ने ही नहीं जा रहा है, किस स्कूल में जा रहा है हमें ये भी पता है, किस स्कूल में नाम लिखा है हमें ये भी मालूम है। मैंने कहा कैसे पता चला? कहा आप देख नहीं रहे हो, इस बच्चे के बदन पर जो ड्रेस है, जो पैंट, जो शर्ट का कलर है, जो जूते और मोजे है, जो टाई और बेल्ट है, ये फला स्कूल की पहचान है, उस स्कूल के बच्चे यही कपड़ा पहन करके जाते हैं, इन्हीं कपड़े से पहचान हो जाती है, ये तमाम इस रंग के पहनने वाले कपड़े फला स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे हैं। मैं समझ गया कि जब इंसान अपने ड्रेस में होता है तो बताने की जरूरत नहीं पड़ती है कि जाने वाला कहां जा रहा है। मुसलमानों, मैं आपसे कहता हूं कि बिला तशबीह हो तमसील, जैसे एक बच्चा स्कूल में जाए तो स्कूल के ड्रेस से उसकी पहचान होती है। तुम नबी की महफिल में आया करो तो मुहम्मदी ड्रेस पहन कर आया करो, बताने की जरूरत ना पड़े, देख करके समझने वाला समझ जाए ये नबी का गुलाम है, नबी की महफिल में जा रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नबी का गुलाम है, नबी की महफिल में जा रहा है। सुभान अल्लाह, क्योंकि सर पर टोपी है, अमामा है, बदन पर इस्लामी लिबास है,
मगर आज हमारा और आपका हाल ये है कि हमने गैरों का तरीका अख्तियार कर लिया है। हमारे कपड़े भी गैरों वाले हैं, हमारी शक्लें भी गैरों वाली हैं, हमारे सर के बाल भी गैरों वाले हैं, हमारे खाने पीने का तरीका भी गैरों वाला है। इसलिए ऐ मिलाद नबी में आने वालों तमाम मेरे प्यारे इस्लामी भाई, खातिमुल अंबिया के गुलामों, मेरे जिगर के टुकड़ों, मैं आपसे ये कहूँगा, नबी की मीलाद मनाते हो बड़ी अच्छी बात है, मगर मीलाद मुस्तफ़ा के साथ साथ मकसद मीलाद मुस्तफ़ा को हमेशा याद रखा करो। नबी आए दुनिया में किस लिए, नबी के आने का मकसद क्या है, उस मकसद को याद रखो और अपनी जिंदगी गैरों वाली ना बनाओ, अपनी जिंदगी नबी वाली जिंदगी के मुताबिक बनाओ। मोहतरम हज़रात, आज मैंने आपके इस दयारे मोहब्बत में जो मौजू चुना है वो है अखलाके मुस्तफा। क्या चीज है बोलो? अखलाके मुस्तफा। आज हम लोग बिल्कुल बद अखलाक हो चुके हैं, बद अखलाक, इतने बद अखलाक कि आज मुसलमानों के किरदार और अखलाक इतने गंदे हो गए कि उनके अखलाकों किरदार को देख करके कोई भी काफिर मुशरिक मुतासिर नहीं होता। और वो ये कहता है कि क्या मुसलमान ऐसा होता है, क्या मुसलमान का अखलाक ऐसा है, क्या मुसलमान का किरदार ऐसा है? अगर एक मुसलमान ऐसा होता है तो फिर हम माज़ल्ला, वो कहने वाला कह देता है कि हम ही उससे बेहतर और अच्छे हैं। ऐ लोगों, अपने नबी के अखलाक को अपनाओ, मेरे मुस्तफ़ा का अखलाक वो अखलाक है। अल्लाह की कसम कि दुनिया के अंदर तमाम वो मुअर्रिखीन जो तअस्सुब परस्त हैं, हसद रखने वाले हैं इस्लाम और शरीयत से, जब उन्होंने इस्लाम को कब बहुत कम मुद्दत के अंदर पूरी दुनिया में फैलने वाला और दूसरे नंबर का दुनिया के अंदर माना जाने वाला मजहब देखा, तो कहा इस्लाम इतनी कम मुद्दतों में पूरी दुनिया के अंदर छा कैसे गया? वजह क्या है? ये दुनिया के अंदर मजहब के एतबार से दूसरे नंबर पर कैसे हो गया? तो लिखने वाले ने कहा, इसकी वजह ये है कि मुसलमानों ने तलवार के जोर पर इस्लाम को फैलाया है। किसी ने कहा, मुसलमान के बादशाह बड़े गुजरे हैं, उन्होंने अपनी फौज और अपने तलवार की बुनियाद पर जबरदस्ती लोगों को मुसलमान बनाया है। किसी ने कहा, इन्होंने हुकूमत की बुनियाद पर दुनिया में इस्लाम को फैलाया है। कोई कहने वाला इस्लाम को कह रहा है कि तलवार के जोर पर फैला, कोई कहने वाला कह रहा है कि हुक्मरानी के जोर पर फैला, कोई कहने वाला कह रहा है कि ये बादशाहों की बादशाहत की वजह से फैला, मगर अल्लाह की कसम, हकीकत ये है, न ये तलवार से फैला है, न बादशाहों की बादशाहत की वजह से फैला है, न हुकूमत की वजह से फैला है, न जोर जबरदस्ती से फैला है, इस्लाम दुनिया में फैला है तो मदीने वाले के अखलाक की बुनियाद पर फैला। नबी की सदाकत को देखकर, नबी की अमानत को देखकर कुफारों मुशरिकीन तन्हा नहीं, पूरी पूरी जमात के साथ इस्लाम के अंदर दाखिल होते रहे। अब देखो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक कैसा है। हजरत सैयदना अनस रदियल्लाहु ताला अन्हो बड़े मशहूर सहाबी हैं, और हजरत अनस को लोग जनाबे अनस या हजरत अनस या अनस कह करके नहीं पुकारते थे,
हजरत अनस को सहाबा खादिम रसूलुल्लाह कह करके पुकारते थे, क्योंकि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर शहरे मक्का से मदीनतुल मुनव्वरा शरीफ तशरीफ लाए तो हजरत अनस उस वक्त छोटे बच्चे थे। हजरत अनस की अम्मी जान हजरत उम्मे सुलेम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बारगाहे नबी में हजरत अनस को लेकर के आई, अर्ज किया या रसूल अल्लाह ये मेरा बच्चा अनस है, इसे आप कबूल फरमा लीजिए, अपने पास रख लीजिए। हजरत अनस की मां ने जब ये कहा नबी ने इरशाद फरमाया ऐ उम्मे सुलेम अनस तो बड़ा छोटा है, ये किस काम के है, ये क्या काम करेगा। जनाबे उम्मे सुलेम अर्ज करती है या रसूल अल्लाह अनस छोटा है, अनस बच्चा है, कुछ नहीं कर सकता। ऐ मेरे आका जब आप जंग में जाइएगा अनस को साथ में लेकर के जाइएगा, और जब दुश्मन आपकी तरफ तीर चलाएगा तो ए मेरे प्यारे आका मेरे अनस को आप अपने सीने के सामने ढाल बना करके रख लीजिएगा ताकि दुश्मन का तीर चले तो मेरे अनस पर लगे। या रसूल अल्लाह मेरा अनस दुनिया से चला जाए कोई गम नहीं है, आका आप सलामत रहे यही हमारे लिए सबसे बड़ी बड़ी आप सलामत रहे। बेटे जान माल सब सहाबा कुर्बान कर देते थे, और कर देते थे नहीं करते थे, सहाबा कुर्बान करते थे। और ये सहाबिया हजरत उम्मे सुलेम है कह रही या रसूल अल्लाह मेरे अनस को ढाल बना लीजिएगा। हजरत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल फरमा लिया, और हजरत अनस बच्चे थे, घर के अंदर भी जाते थे, घर के बाहर के भी काम करते थे। हजरत अनस ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 10 साल खिदमत की। कितने साल खिदमत की है? 10 साल खिदमत की, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहरे मदीना शरीफ के अंदर 10 साल बज़ाहिर दुनिया में रहे और 63 साल की उम्र शरीफ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल शरीफ सोमवार के दिन 11 हिजरी में इस दुनिया से हमारी निगाहों से ओझल हो गए। अल्लाह के नबी की 10 साल खिदमत की है तो बोलो वो अनस जिन्होंने नबी को 10 साल खिदमत की है, घर में भी खिदमत करते थे, बाहर भी करते थे, रात में भी नबी की खिदमत में, दिन में भी नबी की खिदमत में, सफर में भी नबी के खिदमत में, हजर में भी नबी के खिदमत में, मदीने में भी नबी की खिदमत में, मक्के में भी नबी की खिदमत में, तो जनाबे अनस ने नबी के एक एक अखलाक को देखा था, एक एक किरदार को देखा था, नबी की सीरत को देखा था, तो जनाबे अनस ने कहा हदीस पाक में मरवी है कि जनाबे अनस कहते हैं ऐ लोगो मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर सबसे ज्यादा किसी और के अखलाक को नहीं देखा, यानी नबी का अखलाक सारे लोगों में सबसे ज्यादा। सुभान अल्लाह, नबी करीम का अखलाक सारे लोगों में सबसे ज्यादा आला था। कितना आला था? सबसे ज्यादा कितना आला? नबी के बारे में जब आप कहोगे कितने नबी आला है, कितने नबी आला है, तो सुनो हमारे रजा अच्छे रजा प्यारे रजा सच्चे रजा हम सुन्नियों की जान रजा इमाम अहमद खान रजा की बारगाह हमें चलना सरकार आला हजरत जब सरकार की बात करते हैं और अपनी कलम को उठाते हैं नबी की नात लिखते हैं तो यूं अर्ज करते हैं सबसे आला व औला हमारा नबी, सबसे वाला वो वाला हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, खल्क में औलिया औलिया में रसूल, सब रसूलों से आला हमारा नबी।
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सब रसूलों से आला हमारा नबी, जिस नबी की महफिल में बैठे हो, जिस नबी की मीलाद मना रहे हो, जानते हो दुनिया में हजरत आदम अलैहिस्सलाम आए, उन्होंने कहा ऐ लोगों मैं अल्लाह का नबी हूँ, कलमा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, आदम नबी अल्लाह। और हजरत नूह आए, कहा ऐ लोगों कलमा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, नूह नजीउल्लाह। हजरत इब्राहिम आए, ऐ लोगों कलमा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, इब्राहिम खलीलुल्लाह। हजरत इस्माईल आए, लोगों से कहा ऐ लोगों कलमा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, इस्माईल ज़बीहुल्लाह। हजरत यूसुफ आए, कहा ऐ लोगों कलमा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, यूसुफ सिद्दीकुल्लाह। हजरत मूसा आए, कहा ऐ लोगों कलमा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, मूसा कलीमुल्लाह। हजरत ईसा आए, उन्होंने कहा ऐ लोगों कलमा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, ईसा रूहुल्लाह। है हजरत आदम, आपने लोगों से अपना कलमा पढ़वाया। है हजरत नूह, आपने लोगों से अपना कलमा पढ़वाया। है हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह, आपने लोगों से अपना कलमा पढ़वाया। है हजरत इस्माईल ज़बीहुल्लाह, आपने लोगों से अपना कलमा पढ़वाया। है जनाब मूसा कलीमुल्लाह, आपने लोगों से अपना कलमा पढ़वाया। है ईसा रूहुल्लाह, आपने लोगों से अपना कलमा पढ़वाया। मगर ऐ जमात अंबिया, ये तो बताइए सारे लोगों से, अपनी उम्मतों से आपने अपना कलमा पढ़वाया, मगर आपका कलमा क्या है? तो सारे नबी कहेंगे सुनो, मेरी उम्मत का कलमा वो है जो हमने सिखाया, मगर सारे नबियों का कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे नबी वो है जो नबियों के नबी हैं, मेरे रसूल वो हैं जो रसूलों के रसूल हैं, मेरे पैगंबर वो हैं जो पैगंबरों के पैगंबर हैं, मेरे नबी वो हैं जो हजरत आदम के भी नबी हैं, उनकी उम्मत के भी नबी हैं, मेरे नबी वो नबी हैं जो हजरत इब्राहिम के भी नबी हैं, उनकी उम्मत के भी नबी हैं, मेरे नबी वो नबी हैं जो हजरत इस्माईल के भी नबी हैं, उनकी उम्मत के भी नबी हैं, मेरे नबी वो नबी हैं जो हजरत यूसुफ के भी नबी हैं, उनकी उम्मत के भी नबी है, मेरे आका वो नबी है जो हजरत मूसा के भी नबी है, उनके उम्मत के भी नबी है, मेरे नबी वो नबी है जो हजरत ईसा के भी नबी है, उनकी उम्मत के भी नबी है। यानी मेरे नबी की नबुव्वत सिर्फ हमारे और आपके लिए नहीं है, नबी की नबुव्वत सारे नबियों के लिए भी है और सारे नबियों की उम्मतों के लिए भी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशा अल्लाह। वो आला रसूल, वो आला रसूल, वो अज़मत वाला रसूल जिसकी नात खानी अल्लाह कुरान के अंदर फरमाता है, और अपने नबी की नात कुरान की सूरत में दुनिया में नाजिल फरमाता है, वो मेरे मुस्तफा सबसे आला है और हर एतबार से आला है। हजरत अनस कहते हैं ऐ लोगो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे लोगों में सबसे ज्यादा अखलाक वाले थे। अब जो मैं हदीस पाक का तर्जमा सुनाने जा रहा हूँ, वो हदीस पाक भी हजरत अनस से नहीं रिवायत है, और वो हदीस पाक पर अगर मैं कम इल्म तकरीर कर दूं तो तीन तकरीर हो जाएगी, और जितने शायर आए हैं इन सब को आपको ले जाकर के ट्रेन पर बैठा करके रवाना कर देना पड़ेगा, और फजर तक मैं अकेले बोलता रह जाऊंगा अल्हम्दुलिल्लाह। मगर मैं ऐसा करूंगा नहीं, इसलिए कि अगर करूंगा तो इनका हक मारा जाएगा, और इस्लाम नहीं सिखाता है कि किसी का हक मारा जाए। इस्लाम की दावत ही है कि हक वालों का हक अदा करो, जिसका भी हक तुम्हारे ऊपर है सबका हक अदा करो। तो हक वालों का हक अदा करना ये इस्लाम की तालीम है। मगर सुनो हदीस पाक का तर्जुमा, और जरा अपने अंदर झांक करके देखो कि आप कहां पर खड़े हो। सबसे पहले तो इस हदीस पाक के अंदर जनाबे अनस ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की है।
हजरत अनस रिवायत करते हैं, फरमाते हैं, ऐ लोगो अल्लाह की कसम मैंने दुनिया में कोई भी रेशमी कपड़ा नहीं छुआ जो मेरे नबी करीम के दस्ते पाक से ज्यादा मुलायम हो। आप लोग कपड़ा बनाते हो, आप लोग कपड़ा बनाते हो, कपड़े की पहचान, धागे की पहचान आपको बहुत ज्यादा है। कपड़े बहुत सारे क्वालिटी के होते हैं, मगर बताओ बनारस वालों, सबसे मुलायम सबसे नरम कपड़ा कौन सा होता है? आप कहोगे रब्बानी मियां हम कपड़े बनाने वाले हैं, मगर सबसे ज्यादा नरम और मुलायम अगर कोई कपड़ा होता है तो वो रेशमी कपड़ा होता है, रेशम का कपड़ा होता है, जो रेशम के धागे से बनता है उससे ज्यादा मुलायम कोई कपड़ा नहीं होता। आपने दुनिया के अंदर बड़े बड़े लोगों के हाथों को पकड़ा होगा, मुसाफहा किया होगा, कहा होगा अरे मियां फला से मुसाफहा किया, ऐसा लग रहा था जैसे मैंने बर्फ छू लिया है, ऐसा लग रहा था जैसे मैंने कोई मुलायम चीज छू ली है, ऐसा लग रहा था जैसे मैंने रुआ छू लिया है, मगर अल्लाह की कसम जनाबे अनस कहते हैं, ऐ लोगों मैंने रसूलुल्लाह के हाथ से ज्यादा नर्म किसी भी रेशमी कपड़े को नहीं छुआ। जनाबे अनस यूं बताना चाह रहे हैं कि जो रेशम के कपड़े में मुलायमपन है उससे भी कहीं ज्यादा नर्म और मुलायम अगर कोई चीज अनस ने पकड़ी है तो वो रसूलुल्लाह का दस्ते पाक है। दस्ते मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये दस्ते पाक इतना मुलायम था, इतना मुलायम था कि रेशमी कपड़े में भी वो मुलायमपन नहीं है। और ये कौन कह रहा है? वो अनस कह रहे हैं जिन्होंने 10 साल हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, 10 साल। अब आप सोचो मेरे आका करीम को अल्लाह ने कैसा बनाया, कैसा हसीन बनाया, कैसा जमील बनाया, कितना खूबसूरत बनाया। यूं कह लो दुनिया के अंदर सारी खूबसूरती और सारा हुस्नो जमाल जो कुछ है वो सब मेरे मुस्तफा के हुस्नो जमाल का सदका है, उनके हुस्नो जमाल का खैरात है। मेरे मुस्तफा अपने हुस्नो जमाल का खैरात बांटने वाले हैं, सारी कायनात उनके हुस्नो जमाल का खैरात लेने वाली है। अरे तो जब लेने वालों के हुस्नो जमाल का ये आलम है तो देने वाले मुस्तफा के हुस्नो जमाल का आलम क्या? सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन्नबी, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, नारे रिसाल। मेरे मुस्तफा के हुस्न जमाल का आलम ये है कि जनाबे यूसुफ के हुस्न को देखकर मिस्र की औरतें अपनी उंगली काटा करती हैं, मगर नबी के हुस्न जमाल को देखकर मर्दाने आरा मैदाने जिहाद में अपनी गर्दने कटवाया। हजरत अनस कहते हैं मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते पाक से ज्यादा नरम और मुलायम कोई भी रेशमी कपड़ा नहीं छुआ। और फिर आगे कहते हैं अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम मेरे मुस्तफा जाने रहमत के जिस्म पाक से जो खुशबू निकलती थी उससे ज्यादा मैंने कोई भी अच्छी खुशबू नहीं सूंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म पाक से जो खुशबू निकलती थी, ऐसी खुशबू निकलती थी नबी के जिस्म से कि जानते हो एक मर्तबा एक आराबी एक सहाबी बारगाहे रसूल में आए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी बेटी की शादी है, मैं बड़ा गरीब इंसान हूं, मेरे पास कुछ नहीं है,
मैं अपनी बेटी को कैसे रुखसत करूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शीशी मंगवाई और अपने पेशानी मुबारक से पसीना पोंछ कर, अपने जिस्म पाक से पसीना पोंछ कर, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसीना बहुत आया करता था, वो पसीना पोंछ कर शीशी में रख कर के कहा, इसी को ले कर के जा और अपनी बेटी को कहना इसी को लगा ले और यही पसीना मेरा लगा कर अपनी बेटी को रुखसत कर देना। अल्लाह की कसम, हदीस पाक के अंदर है, वो शख्स वो शीशी ले करके गया, अपनी बेटी के बदन पर अपने बीवी से कहा लगा दो, उसने कपड़े और बदन पर लगा दिया और जब वो लड़की दुल्हन बनकर अपने घर से अपने शौहर के घर के लिए निकली, जिस रास्ते से गुजरी वो पूरा रास्ता खुशबूदार हो गया, जिस घर में गई वो घर खुशबूदार हो गया और एक आध महीने तक नहीं, एक महीने तक मुसलसल घर से खुशबू निकलती रही, ताकि उसके गोद में जो बच्चा पैदा हुआ वो भी खुशबूदार रहा। और वही तक नहीं, हदीस पाक में है, सात नस्लों तक जितने भी बच्चे पैदा हुए सब खुशबूदार। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मेरे मुस्तफा करीम का पसीना दुल्हन लगा ले तो सात नस्ले मुश्कबार हो जाया करती है। सोचो मेरे नबी के हुस्न खुशबू का आलम क्या होगा। नबी के खुशबू का आलम ये है कि उनकी महक ने दिल के गुलचे खिला दिए हैं, जिस राह चल दिए हैं कूचे बसा दिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। हजरत अनस कहते हैं, मैंने कोई रेशमी कपड़ा नबी के दस्ते पाक से ज्यादा मुलायम नहीं छुआ, और मैंने कोई खुशबू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म पाक से निकलने वाली खुशबू से ज्यादा अच्छी नहीं सूंघी। अब आगे का जुमला सुनो और अपने ऊपर जरा झांको और अपनी कमी को देखो। हजरत अनस कहते हैं, मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 10 साल खिदमत की। कितने साल बोलो? 10 साल। हजरत अनस कहते हैं 10 साल खिदमत की, मगर ऐ लोगों, 10 साल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मुझे उफ तक ना कहा, कभी मुझे उफ तक ना कहा। डांटना, गुस्सा करना, फटकारना, कुछ बोलना, ये तो दूर की बात है। 10 साल में रसूल करीम ने मुझे कभी अपनी जबान पाक से उफ भी नहीं कहा। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। आपके घर में भी कारीगर होते हैं, नौकर होते हैं, काम करने वाले होते हैं, मगर आपका क्या हाल है? जरा अपने ऊपर झांको, क्या हाल है आपका? आप अपने काम करने वालों से, अपने जो है कारीगरों से, अपने घर के नौकरों से गालियों से बात करते हो, उसकी माँ की गाली देते हो, बहन की गाली देते हो, उसे बुरा भला कहते हो, उसे डांटते हो, फटकारते हो, जो मुंह में आता है वो बोल देते हो, कभी सोचा कि क्या मैं जिसे ये चीज बोल रहा हूँ, क्या इस्लाम इसकी तालीम हमें देता है? क्या इस्लाम हमें ये सिखाता है? क्या इस्लाम ने हमें अपने गुलामों के साथ, अपने मातहतों के साथ, अपने नौकरों के साथ, अपने घर में काम करने वालों के साथ नरमी का रवैया इख्तियार करने का हुक्म नहीं दिया? क्या नबी करीम ने तालीम नहीं फरमाई कि अपने मातहतों के साथ हुस्ने सुलूक का मामला इख्तियार करना, नरमी का मामला इख्तियार करना? अरे वो तो छोड़ो, वो तो नौकर है, आपके घर में काम करता है, आज हमारा अखलाक तो इतना गिर चुका है कि हम नौकरों को तो दूर की बात है, अपने माँ बाप को भी बख्शा नहीं करते। इतने बेशर्म है आज का ये नौजवान, इतना बेहया हो गया,
बेहयाई वाली चीजों को देख करके कि अपने माँ के साथ भी बदतमीजी से बात करता है, ऊंची आवाज में बात करता है, बास इतने बदतमीज है कि अपने माँ बाप को गालियां तक दिया करते हैं, उनसे चिल्ला करके बातें किया करते हैं। सोचो मेरे नबी ने अपने गुलामों के साथ, अपने सहाबा के साथ इतना अच्छा बर्ताव किया, और आपको अल्लाह ने जिस माँ बाप के जरिए से दुनिया में वजूद अता फरमाया है, आप उसी माँ बाप के साथ बदतमीजी करते हो, उसी माँ बाप की नाफरमानी करते हो, जिनके इतने एहसान हैं कि अल्लाह की कसम अगर कोई औलाद अपने बदन की चमड़ी उतार कर उसका जूता बनवा कर अपने माँ बाप के पैरों में पहना दे तो भी अपने माँ बाप का हक अदा नहीं कर सकता। हक है, बेशक हक अदा नहीं कर सकता है, मगर आप अपने माँ बाप के साथ, जिसमें कि अल्लाह ने कुरान के अंदर मना किया है, अल्लाह ने कुरान में फरमाया उफ भी ना कहना। माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं, दिमाग बच्चों वाला हो जाता है, पागलों जैसी हरकत करते हैं, पागलों जैसी बातें करते हैं। अल्लाह ने फरमाया उस वक्त में जब तुम्हें अपने माँ बाप की बातें कभी बुरी लग जाए, खराब लग जाए, तो अपने माँ बाप को झिड़कना और डांटना और मारना और गंदी बातें कहना, गालियां देना, ये तो दूर की बात है। ऐ मेरे बंदो, तुम अपने माँ बाप की ऐसी बातों पर अपनी जबान से उफ भी ना निकालना। अल्लाह ने उफ भी निकालने के लिए मना किया। अब आप सोचो कि जिस माँ बाप की बारगाह में आप अपनी जबान से उफ नहीं कर सकते हो, उनको गालियां कैसे दे देते हो, मारते कैसे हो, डांटते कैसे हो, उनकी बातें क्यों नहीं मानते। ये जितने भी नौजवान बैठे हैं ना, इन लोगों का हाल बहुत ही बुरा है। अभी मैं आपको एक हदीस पाक नबी के अखलाक पर सुनाऊंगा, उसमें और भी बातें आ जाएंगी। तो हजरत अनस क्या कहते हैं, मैंने दस साल नबी की खिदमत की है, मगर अल्लाह के नबी ने कभी भी मुझे अपनी जबान से उफ भी नहीं कहा। आप भी अपने कारीगरों, अपने मातहतों के साथ नरमी का रवैया इख्तियार करो। आप भी जो है उनको बोलो और डांटो भी, तो ये जरूरी नहीं कि डांटो तो गाली दे करके ही डांटो। ऐसे भी गाली देना आपके लिए जायज नहीं है, चाहे वो गाली मजाक में हो, चाहे वो गाली गुस्से में हो। हजरत अली मुर्तजा शेरे खुदा वजहुल करीम रदियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं, जब कोई शख्स मजाक में गाली बकता है तो अल्लाह ताला उसकी उस गाली को कब्र के अंदर उसके लिए बिच्छू बना। मजाक में जान गुस्से में नहीं, मजाक में। दोस्त मजाक में गाली देते, मोहल्ले के अंदर किसी को लोग शादी ब्याह के मौके पे बैठे हंसी टिटोली चलिए, मजाक में गाली देते, मगर मजाक में भी गाली जायज नहीं है। आप अगर मजाक में भी गाली बकोगे, अंजाम क्या होगा, अल्लाह उस मजाक वाली गाली को आपके कब्र के अंदर आपके लिए बिच्छू बना देगा। आपके लिए क्या बना देगा, बिच्छू बना देगा। और कब्र का बिच्छू जो है वो ऐसा है कि दुनिया के बिच्छू और सांप भी उससे पनाह मांगते हैं, इतना खतरनाक। लिहाजा अपनी जबान को पाक करो, मजाक में भी गाली ना बका करो, मजाक में भी गाली ना बका करो, मजाक में भी नहीं। इसलिए कि इस्लाम तो कहता है तुम मजाक भी करो तो झूठ झूठ ना बोलो, फहश कलाम ना करो, बेहूदा बातें ना करो, तुम्हारा मजाक भी हो तो ऐसा हो कि मजाक भी सच्चा होना चाहिए, मजाक भी सच्चा होना चाहिए। जैसा कि एक हदीस पाक में है, एक बुढ़िया नबी की बारगाह में आई, आकर के कहने लगी, या रसूल अल्लाह, हमने सुना है कि बूढ़े लोग जन्नत में नहीं जाएंगे। बूढ़े लोग जन्नत में
जवानों तुम तो बोलो क्यों डर रहे हो, ये बूढ़े लोग डरे, ये बूढ़े लोग डरे। बुढ़िया ने कहा था या रसूल अल्लाह बूढ़े जन्नत में नहीं जाएंगे। नबी ने इरशाद फरमाया हाँ बूढ़े जन्नत में, बूढ़े जन्नत में नहीं जाएंगे। अब हाफिज अजीज रहमान सदर इजलास तो बड़े बूढ़े हैं, ये कैसे जाएंगे? ये उनके अगल बगल में जितने बूढ़े बैठे हैं वो कैसे जाएंगे? ये इतनी नमाज, इतने कुरान, इतने रोजे, हज दो दो किया, उमरा किया, या अल्लाह इतना करने पर भी जन्नत में नहीं? रसूलुल्लाह ने फरमाया हाँ बूढ़ा जन्नत में नहीं जाएगा, मगर कोई भी जवान जवानी में मरना ही नहीं चाहता। कोई जवान जवानी में मरना नहीं चाहता। सारे जवान की ख्वाहिश है कि 80+ जाऊं, 80+ जाऊं, मैं ना मरूं, 90-100 की उम्र पालूं। कोई मरना नहीं चाहता। और बूढ़े लोगों का हाल यह है कि वो बूढ़ौती में मर करके जन्नत में नहीं जा रहे, तो फिर जवानी ही में तो मर जाना बेहतर है। तो सुनो, जब वो बुढ़िया परेशान हो गई और रोने लगी, कहा या रसूल अल्लाह मैं आप पर ईमान लाती हूँ, मैंने कलमा पढ़ा, नमाज पढ़ती हूँ, रोजा रखती हूँ, कुरान की तिलावत करती हूँ, आपको रसूल मानती हूँ, अल्लाह को एक मानती हूँ, और फिर भी मैं जन्नत में नहीं जाऊंगी। नबी ने इरशाद फरमाया अल्लाह की बारगाह में चाहे बच्चा मर करके जाए, चाहे बूढ़ा मर करके जाए, अधेड़ मर करके जाए, अल्लाह की बारगाह में जितने भी जन्नती होंगे सबकी उम्र अल्लाह एक कर देगा। न कोई बच्चा बच्चा रहेगा, न कोई बूढ़ा बूढ़ा रहेगा। अल्लाह बच्चे को भी जवान कर देगा, बूढ़े को भी जवान। अल्लाह बच्चों को भी जवान कर देगा, अल्लाह बूढ़ों को भी जवान कर देगा। दुनिया में दोबारा जवानी नहीं मिलेगी, दोबारा जवानी आखिरत में मिलेगी। समझ में आ रही है ना बात? हाँ। तो देखो नबी करीम ने मजाक किया के नहीं, बोलो सच्चा किया के झूठा? सच्चा है ना, तो आप भी मजाक किया करो तो सच्चा मजाक किया करो। झूठ मजाक में भी जायज नहीं है, गाली मजाक में भी जायज नहीं है। अब आगे का जुमला सुनो। हजरत अनस कहते हैं मैंने 10 साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, मगर अल्लाह के नबी ने कभी अपनी जबान से 10 साल में उफ भी नहीं कहा। और आगे करके कहते हैं मैंने कभी कोई काम अपने मन से कर लिया, अपने मन से कर लिया। नबी ने ये नहीं फरमाया है अनस मैंने नहीं कहा था तुमने ये काम क्यों किया। और आगे कहते हैं नबी ने कभी मुझे कुछ करने के लिए कहा मैं भूल गया, तो नबी ने बाद में मुझसे ये नहीं कहा है अनस मैंने ये करने के लिए कहा था तुमने क्यों नहीं किया। ये भी बहुत बड़ी बात है, ये भी बहुत बड़ी बात है। आपके मन के खिलाफ कोई काम कर दे, आपके मन के खिलाफ कोई काम कर दे, आप सर पर आसमान उठा लेते हैं, है ना? बाप जो होता है वो बेटा अपने मन से कुछ कर ले तो अरे मैं बाप हूं, मुझसे पूछे बगैर तुमने ये क्यों कर लिया, इतना हंगामा घर में मचा देता है कि पूरे घर के अंदर जो है पूरे घर के अंदर कशीदगी पैदा हो जाती है। ये घर की बात है, और मोहल्ले की बात भी देख लो। कोई आदमी अपने मन से मोहल्ले में कुछ कर ले तो फिर सरदार महतो का पारा तो आसमान पर चढ़ जाता है। सरदार मैं ये मैं में इतना पावर हो जाता है कि मैं करने वाला जन्नत से दुनिया में चला गया। मलाइका का उस्ताद था, इब्लीस बना दिया गया, तो मैं से बाहर निकलो वरना ये मैं तुम्हें बर्बाद करके रख देगा। मैं से हमसे बाहर निकलो, मैं ना किया करो। मैं हूं मैं करने वाला क्या हो गया, शैतान बन गया। ये तकब्बुरों की पहचान, मुकब्बिरों की, तकब्बुर करने वाले की पहचान है।
मैंने किया क्या? देखो अगर कभी कोई कारीगर, कोई आपके घर का नौकर आपके बगैर पूछे कोई काम, अगर वो काम सही है तो फिर बोलने की जरूरत है ही नहीं है। और अगर काम सही नहीं है तो मोहब्बत से समझा दो कि देखो मेरे पूछे हुए बगैर कोई काम ना किया करो। और कोई काम करना भूल गया तो भी मोहब्बत से समझा दो, जो मैं कहा करूं उसे कर लिया करो, भूला ना किया करो। और अगर कभी कोई भूल भी जाए ना तो अपने दिल में ये कहा करो, हो सकता है अल्लाह की इसके अंदर कोई मर्जी छुपी हो, अल्लाह की कोई हिकमत छुपी हो। देखो मैं आपको बताता हूँ, दो सहाबी मस्जिद नबवी के बाहर लड़ाई करने लगे, दो सहाबी मस्जिद नबवी के बाहर लड़ाई करने लगे। इतनी लड़ाई हुई कि नबी के बारगाह में दोनों आदमी की शिकायत पहुंची। नबी ने पूछा क्यों लड़ाई की? एक ने कहा या रसूल अल्लाह, मैंने मस्जिद नबवी के बाहर एक खूंटा गाड़ा था, इन्होंने उखाड़ करके फेंक दिया, मैंने गाड़ा, इन्होंने उखाड़ करके फेंक दिया, इसीलिए लड़ाई हुई। अल्लाह के नबी ने खूंटा गाड़ने वाले से पूछा, ये बताओ कि तुमने खूंटा क्यों गाड़ा था, तुमने खूंटा क्यों गाड़ा था? वो सहाबी कहने लगे या रसूल अल्लाह, आपके पीछे नमाज पढ़ने के लिए सहाबा दूर दूर की बस्ती से आते हैं, कोई घोड़े पर बैठकर, कोई ऊंट पर बैठकर, कोई खच्चर पर बैठकर, कोई गधे पर बैठकर के आता है। और या रसूल अल्लाह वो आने के बाद मस्जिद में चले जाते हैं और जब नमाज पढ़ करके निकलते हैं तो उनके खच्चर, उनके गधे, उनके ऊंट इधर उधर चले जाते हैं, वो तलाशते हैं, उनका वक्त जाया होता है। मैंने इसलिए ये खूंटा यहाँ पर गाड़ दिया था ताकि आने वाले लोग अपने जानवरों की रस्सियों को इस खूंटे में बांध दिया करें, उनके जानवर इधर उधर भागा ना करें। नियत बोलो अच्छी थी कि खराब? नियत अच्छी थी ना। अब जिस सहाबी ने उखाड़ करके फेंक दिया था, अल्लाह के नबी ने उससे पूछा तुमने क्यों उखाड़ करके फेंका? कहने लगे या रसूल अल्लाह, आपके बहुत सारे सहाबी नाबीना भी हैं, बहुत सारे बूढ़े भी हैं, कमजोर हैं, उन्हें दिखता नहीं है, और इशा की नमाज में जब वो आते हैं अंधेरे में आते हैं, अंधेरे में जाते हैं, फज्र में जब आते हैं अंधेरे में आते हैं, ए अल्लाह के नबी मैंने खूंटा इसलिए उखाड़ करके फेंक दिया ताकि आपका कोई सहाबी जो नाबीना है, बूढ़ा है, जिसे कम दिखता है, वो अंधेरे की वजह से, नाबीना होने की वजह से उस खूंटे से टकरा कर गिर न जाए और उसे चोट न लगे, इसलिए मैंने उखाड़ करके फेंक दिया। नबी मुस्कुराने लगे, इरशाद फरमाया, है लड़ने वाले मेरे दोनों सहाबी, अल्लाह ने तुम दोनों को सवाब अता फरमाया है इसलिए कि तुमने खूंटा लगाया, तुम्हारी भी नीयत अच्छी थी, तुमने उखाड़ करके फेंक दिया, तुम्हारी भी नीयत अच्छी, तुम्हारी भी नीयत अच्छी थी। तो पहले लोगों की जब लड़ाइयां हुआ करे तो बातें सुनो, उनके नीयत को देखो, इसकी नीयत क्या है, इसने ये काम किया क्यों, नीयत देखने के बाद तब फैसला करो, तब उसे कुछ कहो। कभी कभी नीयतों की बुनियाद पर अल्लाह दोनों फरीक को सवाब अता फरमाता है, जैसा कि दोनों सहाबी को रसूलुल्लाह ने बताया कि अल्लाह ने तुम दोनों को सवाब अता फरमाया, अल्लाह ने तुम दोनों को सवाब अता फरमाया। तो सुनो ए बच्चों, खामोश बैठो, एकदम बिल्कुल खामोश हो, दुरूद शरीफ पढ़ें, اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم। तो मैं ये कह रहा था, हजरत अनस ने क्या कहा? मैंने कोई काम कर लिया, रसूलुल्लाह ने कभी नहीं कहा तुमने ये काम क्यों किया, मैंने कोई काम नहीं किया, रसूलुल्लाह ने कभी भी मुझसे नहीं कहा कि तुमने ये काम क्यों नहीं किया। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, मेरे जिगर के टुकड़ों, रसूलुल्लाह के गुलामों, खातिमुल अंबिया के गुलामों,
आप भी अपने अखलाक को आला बनाओ, अपने किरदार को आला बना बना। जानते हो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक कैसा था और आपकी ज़बाने पाक कैसी थी और आपके दिल में लोगों की हमदर्दी कैसी थी कि इस हदीस पाक को जिसको मैं सुनाने जा रहा हूँ, एक ईसाई कहता है जैसे ही मैंने ये हदीस पढ़ी और हदीस का आखिरी जुमला पढ़ा, जुमला पढ़ते के साथ वो ईसाई कहता है मैंने बिला सोचे समझे कलमा पढ़ कर लिया और मैं मुसलमान। नबी के हदीस को पढ़ा, आखिरी लाइन जैसे ही पढ़ा वो ईसाई क्या कहता है मैंने बिला सोचे समझे कलमा पढ़ करके इस्लाम को कबूल कर लिया। वो क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, अल्लाह के नबी की बारगाह में एक सहाबी आए, आकर के अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज 3 दिन हो गए हैं मेरा बेटा घर से कहीं गायब हो गया है। कई दिन हो गए? बोलो कई दिन हो गए? 3 दिन हो गए। साहबी ने कहा या रसूल अल्लाह 3 दिन हो गए मेरा बेटा घर से कहीं गायब हो गया है, कहीं गुम हो गया है, कहीं चला गया है। ए अल्लाह के नबी मैं तो बाप हूँ, मैं तो बाप हूँ। अब ये जुमला सुन लो नौजवानों, क्या कहा? मैं तो बाप हूँ सब्र कर लिया, मैं तो बाप हूँ सब्र कर लिया, मगर मेरे बच्चे की माँ मेरी बीवी का रो रो करके बुरा हाल है, मेरी बीवी का रो रो करके बुरा हाल है। आज 3 दिन से उसने कुछ खाया पिया नहीं है अपने बेटे की जुदाई में। ऐ मेरे नौजवानों, मेरे जिगर के टुकड़ों, खातिमुल अंबिया के गुलामों, जब आप भी कहीं घर से चले जाते हो अपने माँ बाप को बिला बताए हुए, बिला इत्तला दिए हुए, और जब वो आपके मोबाइल पर कॉल करते हैं और उस वक्त मोबाइल स्विच ऑफ बताता है या नेटवर्क से बाहर बताता है या घंटी जाती है, मगर आप नहीं उठाते हो तो जानते हो उस वक्त आपके भी माँ बाप का बहुत ही बुरा हाल होता है। आपका बाप तो सब्र करता है मगर आपकी माँ घर में परेशान रहती है। मगर जब आप घर में वापस आते हो और आपकी माँ कहती है बेटा कहाँ गया था, कम से कम बता के तो जाता, तो ये बेहया बेशरम आज के जमाने की औलाद अपने माँ से कहता है हे मेरी माँ अब मैं छोटा बच्चा नहीं रहा कि कहीं भी जाऊं तो तुम्हें बता करके जाया करूं, इसलिए परेशान ना हुआ करो। मगर ऐ सुनो नौजवानों, तुम्हारा ये जुमला बोलना गुस्ताखी है। तुम चाहे जितने भी बड़े हो जाओ, तुम्हारी माँ तुमसे सवाल करे कहाँ गया था, तुम्हें अदब के दायरे में अपने माँ के सवाल का जवाब देना फर्ज है। तुम्हें बताना पड़ेगा मैं कहाँ गया था। घर से निकलो माँ बाप को बता करके निकला करो, घर से जाओ माँ बाप से इजाजत लेकर के जाओ, माँ बाप जब बुलाए वापस आ जाओ। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप रात के 2 बजे घर आते हो, आप रात के 1 बजे घर आते हो, आप रात के 12 बजे घर आते हो, मुझे बताओ रात के 2 बजे 12 बजे आपके घर आने पर आपके लिए घर का दरवाजा कौन खोलता है? कौन खोलता है? जिसके घर के अंदर मान लो कारीगर है, तुमने कारीगर से धीरे से कह दिया, उसने आकर के दरवाजा खोल दिया, मगर जिस दिन घर में कारीगर भी नहीं होता, घर का दरवाजा बंद होता है, कौन खोलता है दरवाजा? तो तुम्हें कहना पड़ेगा सारे घर वाले सो जाते हैं मगर रात के 1 बजे 2 बजे जब मैं घर वापस आता हूँ तो मेरी राह तकते हुए अगर मेरे इंतजार में कोई जागता है तो वो कोई और नहीं मेरी माँ हुआ करता। बाप कह देता है खबरदार ये रोज की आदत है इसकी, आज दरवाजा ना खुले, आज रहने दो रात भर बाहर,
मगर उसके बावजूद भी माँ की मोहब्बत वो होती है कि माँ रात में अपने शौहर के डांट को फटकार को सब को पीछे छोड़ करके अपनी औलाद के लिए घर का दरवाजा खोला करती है और उसे रात के वक्त में खाना खिलाया करती है। जब तक औलाद लौट करके घर ना आ जाए तब तक उसे नींद नहीं आया करती है। इसलिए ऐ मेरे नौजवानों, मेरे जिगर के टुकड़ों, खातिमुल अंबिया के गुलाम, अपने माँ बाप का एहतराम करो। घर से कहीं बाहर जाओ, उन्हें बता करके जाओ, घर में जब आओ वो पूछे कहाँ गए थे तो सच सच उनके सामने बता दिया करो। मैं अपने दोस्तों के साथ गया था, मैं घूमने गया था, टहलने गया था, मैं गली में बैठा था, मैं फला की गद्दी पर बैठा था, बातें कर रहा था, जो भी बात है सच बोल दो। इसलिए कि माँ बाप का दर्जा वो दर्जा है, मकाम वो मकाम है कि माँ बाप की रजा में अल्लाह ने अपनी रजा को रख दिया, माँ बाप की खुशी में अल्लाह ने अपनी खुशी को रख दिया, माँ बाप की नाराजी में अल्लाह ने अपनी नाराजी को रख दिया। वालदैन राजी हैं, वालदैन राजी हैं तो आपकी सब इबादतें कबूल हैं, और वालदैन अगर राजी नहीं हैं तो अल्लाह आपका एक सजदा भी कबूल नहीं करेगा। इस ज़ोम में मत रहना कि मैं नमाजी हूँ, मैं हाजी हूँ, मैं कुरान पढ़ने वाला हूँ, सब हो आप, मगर माँ बाप अगर राजी नहीं हैं तो अल्लाह की बारगाह में ये सब करके भी आप अल्लाह को खुश नहीं कर सकते। अल्लाह ने कहा मुझे खुश करना है, मैं अपने माँ बाप को खुश कर, मुझे राजी करना है, अपने माँ बाप को राजी करो, उनको नाराज करके तुम मुझे कभी भी राजी नहीं कर सकते, इसलिए अपने वालदैन को राजी करो। तो हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, वो सहाबी कहते हैं, या रसूल अल्लाह, उसकी माँ का रो रो करके बुरा हाल है, मैं आपकी बारगाह में इसलिए आया हूँ, हे अल्लाह के नबी आप दुआ फरमा दीजिए कि मेरा बेटा कहीं भी हो, कहीं भी हो, वापस आ जाए, वापस आ जाए। अभी वो सहाबी नबी की बारगाह में अपनी बातें कर ही रहे थे कि एक दूसरे सहाबी खड़े हुए, अर्ज किया या रसूल अल्लाह, मैंने इसके बेटे को कुछ देर पहले मदीने के फला बाग में बच्चों के साथ खेलते हुए देखा है। जैसे ही उसने सुना फौरन खड़ा हुआ, भागा। नबी करीम ने इशारा फरमाया, ओ जाने वाले ठहर जा, वापस मेरी बारगाह में आ जा। वो सहाबी जिसके बेटे 3 दिन से गायब थे, आवाजें नबी को सुना, फौरन अपनी जगह पे ठहर गया, वापस आया, या रसूल अल्लाह आपने मुझे बुलाया, कहा सुन, जब तू अपने बेटे के पास पहुंचेगा तो अपने बेटे का नाम लेकर के बुलाना, उसे बेटा कह कर के ना बुलाना। नबी ने क्या फरमाया, जब तू अपने बेटे के पास पहुंचेगा तो उसे नाम लेकर के पुकारना, बेटा कह कर के ना पुकारना। वो सहाबी कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब वो मेरा बेटा है, जब वो मेरा बेटा है तो मैं अपने बेटे को बेटा कह कर के क्यों नहीं पुकार सकता। अल्लाह के नबी ने जो इरशाद फरमाया था सुनो, मेरे मुस्तफा करीम ने इरशाद फरमाया, ए सहाबी चूंकि 3 दिन से तेरा बेटा तेरी निगाहों से गायब है, तुझसे जुदा है, जब तू अपने बेटे को देखेगा तेरे दिल में मोहब्बत उमड़ेगी, मोहब्बत की ठाठे और जो है मोहब्बत का जज्बा लहरे मारता हुआ नजर आएगा, और जब तू अपने बेटे को पहली निगाह देखेगा और प्यार से कहेगा ऐ मेरे बेटे, तो हो सकता है वहां पर जो बहुत सारे बच्चे हैं उसमें कोई बच्चा यतीम हो जिसका बाप मर चुका है, और जब वो तुझे बेटा कहते हुए देखेगा उस यतीम
यतीम का दिल टूटेगा, वो यतीम कहेगा ऐ काश अगर आज मेरा बाप जिंदा होता तो मुझे भी बेटा कह करके पुकारता, मुझे भी बेटा कह करके पुकारता। इसलिए बेटा ना कहना ताकि किसी यतीम का दिल ना दुखने पाए, किसी यतीम का दिल ना दुखने पाए। वो ईसाई कहता है जब मैंने ये हदीस पढ़ी और ये जुमला जब मैंने पढ़ा किसी यतीम का दिल ना दुखने पाए, वो ईसाई कहता है जब मुस्तफा जाने रहमान का फरमान इतना प्यारा है वो मदीने वाला कितना प्यारा होगा, कितना सच्चा होगा। वो ईसाई कहता है मैंने फौरन कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और कलमा पढ़ करके वो ईसाई मुसलमान। बोलो क्या आज हम भी किसी के दिल का इतना ख्याल करते हैं? क्या हम भी यतीमों का ख्याल करते हैं, गरीबों का ख्याल करते हैं, कमजोरों का ख्याल करते हैं, किसी का दिल ना दुखने पाए? ऐ लोगों आप किसी को थप्पड़ मारते हो निशान चेहरे पर पड़ता है, आप किसी को चाकू से मारते हो निशान बदन पर पड़ता है, आप किसी को डंडे से मारते हो निशान बदन पर पड़ता है, मगर जानते हो जब आप किसी को अपनी जबान से मारते हो तो जख्म दिल में पड़ता है और दिल का जख्म बंदे नहीं देखा बंदे को पैदा करने वाला परवरदिगार देखा करता है। लिहाजा अपनी जबान से किसी के दिल पर जख्म न लगा, अपनी जबान से किसी के दिल पर जख्म न लगा। जिस्म का जख्म मिट जाता है मगर दिल पर लगा हुआ जख्म कभी भी नहीं मिटा करता, कभी नहीं मिटा करता। और जब किसी के दिल पर आप जख्म लगाते हो और उसके दिल से जब आह निकलती है तो वो आह सीधे अर्श पर पहुंचा करती है और फिर आपको अल्लाह के गजब से उस वक्त कोई भी बचा नहीं सकता। लिहाजा अपनी जबान से किसी का दिल ना तोड़ो और किसी कमजोर को ना सताया करो, किसी पागल को ना परेशान किया करो, किसी ऐब वाले को उसके ऐब के जरिए से उसे ना तकलीफ दिया करो। आज हम लोगों का हाल क्या है, मोहल्ले में कोई पागल है तो पूरा मोहल्ला उसको जो है परेशान करता रहता है, इतना परेशान करता है वो बेचारा घर से भी निकलता है ऐसे ही पागल होता है और भी ज्यादा पागल हो जाता है। सुनो अपने नबी करीम का अखलाक, शहरे मदीना शरीफ है, मस्जिद नबवी है, मेरे आका मस्जिद नबवी शरीफ में तशरीफ फरमा है। एक मदीने की औरत आती है मस्जिद नबवी के दरवाजे पर खड़ी होकर हाथ का इशारा करके कहती है या रसूल अल्लाह इधर आइए, हाथ का इशारा करके, हाथ का इशारा करके नबी को बुलाती इधर आइए इधर आइए। बोलो इस रूए जमीन पर मेरे नबी से बढ़कर अल्लाह की मखलूक में कोई है? कोई कोई है नबी से आला, नबी से बढ़कर, नबी से अजमत वाला अल्लाह की मखलूक में कोई नहीं है। मगर देखो उस औरत ने मस्जिद नबवी के दरवाजे से बुलाया, नबी करीम अपनी जगह से खड़े हुए और फौरन मस्जिद नबवी के दरवाजे पर पहुंच गए। आज हमारा और आपका क्या हाल है? हाजी साहब के गद्दी पर उतरने का टाइम 12 बजे है, 12 बजे तक आप मर जाओ सर जाओ उससे हाजी साहब को कोई मतलब नहीं है। आपको हार्ट अटैक आ जाए, आपके घर में कोई बीमार पड़ जाए, जल जाए, खत्म हो जाए, नहीं, हाजी साहब 12 बजे उतरते। ये हाजी साहब के बैठने की जगह है, कोई दूसरा यहां पर नहीं बैठ सकता है। आप कारीगर हो तकिया के पास मत बैठना, जहां पर लथोड़ा है वहीं पर बैठ। मैं हकीकत बता रहा हूं, हमारे समाज में यही है, हमारे समाज में यही है। हमारा समाज जो कर रहा है
वही रब्बानी आपको बता रहा है, अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूं। इतने बजे उतरेंगे, इतने बजे बैठेंगे, यहां पर बैठेंगे, इतने बजे मिलेंगे, उससे पहले तुम्हें कुछ भी हो जाए हम नहीं सुनने वाले। ये हमारा तरीका, तुम्हें कुछ भी हो जाए तुम आओ मिलने के लिए, हम नहीं जाएंगे तुम्हारे पास। क्यों? हम गद्दीदार हैं, हम हाजी साहब हैं, हम बड़े हैं, 25 मशीन चलवाते हैं, हमारा माल बाहर बाहर जाता है, 25 तो अपनी है और बाहर कितनी बानी पर चलती है उसकी तो कोई गिनती नहीं है, हम बहुत बड़े हैं। क्या तुम माजल्ला नबी से बड़े हो? अरे नबी तो छोड़ो, मेरे नबी का कोई अतना गुलाम है, उस गुलाम के पैर में जो गर्दो गुबार लगा है वो गर्दो गुबार भी तुम्हारे जैसे करोड़ों से बढ़कर। बेशक बेशक बेशक, हमारी औकात क्या है, हमारी हैसियत क्या है? मेरे नबी के गुलामों के पैर में जो गर्द लग जाते हैं वो गर्द भी हमारे जैसे करोड़ों से बढ़कर, वो गर्द भी इस लायक है कि उन्हें अपने सर पर अपनी पगड़ी के अंदर बांध करके रखा जाए। ये मेरे नबी के गुलामों का आलम है, मगर अपने नबी का अखलाक देखो, ढालो अपने आप को नबी के अखलाक में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरवाजा फरियादियों के लिए हर वक्त खुला रहता था, चाहे रात हो चाहे दिन, दोपहर हो चाहे शाम, जिस वक्त जो आया नबी ने उसकी फरियाद सुनी और सुन करके उसी वक्त उसकी फरियाद को पूरी कर दिया। कभी ये नहीं कहा अभी नहीं, कल, परसों, दोपहर, शाम, रात। है नबी को मानने वाले, नबी के कलमा पढ़ने वाले, ये क्या अपना तरीका बना रखा है, ये क्या अपना जो है दस्तूर बना रखा है, और ये दस्तूर ये तरीके ने तुझे तबाहो बर्बाद बना रखा है। सुधार अपने आप को, ढाल अपने आप को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर। अपने दरवाजे को किसी के लिए भी कभी बंद ना करना, शुक्र करो कि अल्लाह ने आपका दरवाजा इस लायक बनाया है कि आपके दरवाजे पर 10 लोग अपनी फरियाद लेकर के आए। अल्लाह का शुक्र करने का आपके लिए आप पर लाजिम है, वरना हर दरवाजे इस लायक नहीं हुआ करते। अल्लाह का शुक्र करो कि अल्लाह ने आपकी चौखट, आपके दरवाजे को इस लायक बनाया कि लोग आते हैं अपनी फरियाद लेकर के इस उम्मीद पर कि अल्लाह तबारक व तआला इस जगह से मेरी बातों को पूरी करवा देगा। बंदा आपको जरिया समझ करके आता है, आसरा तो अल्लाह ही से लगा करके आता है, इसलिए किसी के लिए दरवाजे बंद ना किया करो। और ये सारे टाइम टेबल जो बना रखे हैं बेकार के, वो सबको खत्म करो, समझ में आई बात? और इंसानियत देखो, कपड़े ना देखा करो, रुतबे ना देखा करो, इंसान देखो। उसके लिए ये ना बनाओ कि तू गद्दी पर यहाँ बैठेगा, तू वहां बैठेगा, ये सारी गलत बातें। इंसान को इज्जत दो, अल्लाह के बंदों को इज्जत दो, अल्लाह आपको इज्जत अता फरमाएगा। तो अल्लाह के नबी को उस औरत ने कहा, या रसूलल्लाह इधर आई। नबी खड़े हुए दरवाजे पर पहुंचे, का क्या बात है? का या रसूलल्लाह यहाँ पर नहीं बताऊंगी, यहाँ पर नहीं बताऊंगी, आप मस्जिद नबवी के बाहर खुले मैदान में जो खुली जगह है वहां पर चलिए। दोपहर का वक्त है, धूप बड़ी शिद्दत की है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस औरत के साथ खुले मैदान में चले गए, जिसमें कि एक बहुत बड़ी हकीकत यह है कि मेरे मुस्तफा करीम पर धूप का कोई असर नहीं हुआ करता था। क्यों? इसलिए कि जब मेरे नबी चला करते थे तो दोपहर के धूप में भी नबी पर बादल का साया, बादल का टुकड़ा साया बन करके चला करता था। मेरे नबी पर अल्लाह ने बादल के टुकड़े का साया कर रखा था, नबी पर कभी भी धूप का असर नहीं हुआ करता था। मेरे मुस्तफा खड़े हैं, और वो औरत बोलना शुरू हो गई,
बोलती जा रही है, बोलती जा रही है, बोलती जा रही है, बोलती जा रही है। नबी चुपचाप खड़े हैं और पूरे ध्यान से, पूरे गौर से उसकी बात को सुन रहे हैं। वो बोलती जा रही है, इसलिए कि जब औरत बोलना शुरू करती है, जानते हो ना, जब औरत बोलना शुरू करती है तो चुप नहीं होती है। किसी ने कहा घड़ी बिगड़ जाए, औरत बिगड़ जाए, क्या दोनों में फर्क है? कहा घड़ी बिगड़ती है खामोश हो जाती है, औरत बिगड़ती है तो बोलना शुरू कर देती है। जब ये बोले सबकी बोलती बंद हो जाती है। जी हाँ, इनकी बोली में इतनी ताकत है कि पीर साहब भी चुप हो जाते हैं, इमाम साहब भी खामोश हो जाते हैं, आलिम साहब भी खामोश हो जाते हैं। जो आलिम सारे जमाने को तालीम दे वो भी अपनी बीवी के सामने खामोशी होकर के रहता है। जो पीर लाखों मुरीदों को अपने इशारे पर चलाए वो भी अपनी अहलिया के सामने कहता है कि बाबा सबसे बड़ी पीर तो तू ही है, मेरी पीर भी तू ही है। ये हाल है इन औरतों का। ए औरतों, अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, ए औरतों, जब मैं मेराज पर गया, मैंने जहन्नम को देखा तो मैंने तुम्हें जहन्नम में ज्यादा कसरत से पाया। औरतों को नबी ने जहन्नम में कसरत से देखा। कहा या रसूल अल्लाह, इसकी वजह क्या है? नबी ने इरशाद फरमाया, इसकी वजह यह है कि ये अपने शौहरों की नाशुकरी किया करती है। अपने शौहरों की नाशुकरी किया करती है ये औरतें। इसी वजह से अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, मैंने इन्हें जहन्नम में ज्यादा देखा। नबी ने फरमाया, ए औरतों, अपने शौहरों की शुक्रगुजार बनो और अल्लाह की राह में सदका किया करो, अल्लाह की राह में सदका किया करो। अब औरत बोलना शुरू हो गई, बोल रही है, नबी सुन रहे हैं, सहाबा मस्जिद नबवी में अंदर ही अंदर, अंदर ही अंदर गुस्सा हो रहे, नाराज हो रहे उस औरत पर, उस औरत पर कि देखो इसने मेरे नबी को इतनी देर से मैदान में खड़ा कर रखा है, मगर किसी की मजाल नहीं कि जाकर के बोल दे। जब वो औरत बोल करके चुप हो गई तो कहने लगी, या रसूल अल्लाह, अब बस, या रसूल अल्लाह, अब बस। और फिर कहा, ए अल्लाह के नबी, जैसा आज आपने सुना है ना, आज तक किसी ने मेरी बात को वैसे नहीं सुना। अब नबी का अखलाक देखो, नबी ने डांटा नहीं, नबी ने झिड़का नहीं, नबी ने इरशाद फरमाया, शाह, और जब भी तेरा मन करा करे आ जाया कर, और अपने दिल की सारी बातें मुझे सुना दिया कर। वो औरत चली गई, नबी करीम मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए। सैयदना हजरत उमर अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, ये औरत दीवानी है, ये औरत पागल है, मदीने में कोई इससे बात नहीं करता, कोई इसकी नहीं सुनता, ये पागल औरत है, दीवानी है, इसके अक्ल खराब हो चुकी है। या रसूल अल्लाह, मदीने में कोई इसकी बात नहीं सुनता। नबी ने इरशाद फरमाया, ऐ उमर, जिसकी कोई नहीं सुना करता है उसी की तो मदीने वाला सुना करता है। सुभान अल्लाह। जिसकी कोई नहीं सुनता, जिसकी कोई नहीं सुनता उसी की तो मैं सुना करता हूँ। ऐ उमर, अगर मैं भी इसकी ना सुनूं तो फिर इसकी सुनेगा कौन, इसकी सुनेगा कौन? मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दिया, अपने घर में आओ तो अपने बूढ़े माँ बाप के पास थोड़ी देर बैठ जाया करो, उनकी भी सुन लिया करो, इसलिए कि वो बूढ़े हो गए हैं, कहीं जाते नहीं, अब उनकी कोई नहीं सुनता है, इसलिए तुम भी उनके पास बैठकर उनकी सुना करो। दुरूद शरीफ पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद वाला
علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلوا علیہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ بس ایک حدیث پاک کا ترجمہ سن لو اور اسی پر تقریر ختم۔ آگے ہیں شورا حضرہ، چلیے ماشاءاللہ۔ اللہ کے نبی کے صحابی ہیں بڑے مشہور، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ صحابہ کرام نے، غور سے سننا اس حدیث پاک کو، غور سے پوری توجہ، نوجوانوں پوری توجہ ادھر کرو، غور سے سنو۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صحابہ نے عرض کیا، یعنی یہ کسی ایک صحابہ، ایک صحابی کا سوال نہیں تھا، ایک صحابی کا سوال نہیں تھا۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں نبی کی بارگاہ میں صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنت میں سب سے زیادہ لوگ کس عمل کی بنیاد پر جائیں گے؟ یہ بہت اہم سوال ہے، غور سے سنو، بہت اہم سوال۔ صحابہ نے کیا کہا؟ یا رسول اللہ، سب سے زیادہ کثرت سے جنت میں کس عمل سے لوگ جائیں گے؟ نبی نے یہ نہیں کہا نماز سے، قرآن سے، روزے سے، حج سے، عمرہ سے، زکوٰۃ سے، قربانی سے، جس میں کہ ان عمل پر بھی اللہ لوگوں کو جنت میں بھیجے گا، اس عمل پر بھی، یعنی نماز کی بنیاد پر بھی، روزے پر بھی، قرآن کی تلاوت پر بھی، قربانی پر بھی، حج پر بھی، عمرہ پر بھی، ان اعمال کو کرنے والے لوگ بھی ان اعمال کی بنیاد پر جنت میں جائیں گے۔ مگر صحابہ کا سوال کیا ہے؟ سب سے زیادہ کثرت سے کون سے عمل پر جنت میں داخلہ ہو؟ اب نبی نے کیا فرمایا، سنو، نبی نے ارشاد فرمایا دو عمل کی بنیاد پر لوگ کثرت کے ساتھ جنت میں جائیں گے۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، وہ دو عمل کیا ہے؟ نبی نے ارشاد فرمایا، پہلا خوف خدا اور دوسرا حسن اخلاق۔ پہلا خوف خدا، دوسرا حسن اخلاق۔ دنیا کے اندر کتابیں بھری پڑی ہوئی ہیں ایسے واقعات سے۔ آپ بزرگوں کی کتابیں اور حدیث پاک اٹھا کر کے دیکھ لو کہ بڑی روایتیں بھری پڑی ہیں، ایک انسان ساری زندگی گناہ کرتا رہا، کوئی نماز نہیں، کوئی روزہ نہیں، کوئی فرما برداری نہیں، کوئی اچھے کام نہیں، گناہ پر گناہ کرتا رہا۔ زندگی میں ایک مرتبہ دل سے اللہ کا خوف کر کے اللہ سے ڈر گیا، اللہ نے اسی ڈر کی بنیاد پر ساری زندگی کے گناہوں کو بخش کر کے معاف کر دیا۔ جانتے ہو ایک بندہ ہوتا ہے نا معاشرے میں، بڑے سارے لوگ ایسے ہیں، ساری زندگی گناہ کرتے ہیں، مولانا کی کوئی بات نہیں، حاجی کی کوئی بات نہیں، محلے کے بڑوں کی کوئی بات نہیں، ماں باپ کی کوئی بات نہیں، کوئی ان پر اثر نہیں کرتی، گناہ پر گناہ، پورا علاقہ، سماج ان سے نفرت کرتا ہے۔ حال کیا ہوتا ہے؟ پیر ہاتھ جواب دے گئے، طاقت ختم، بستر پر پڑا ہے، کوئی بیماری لگ گئی، زبان بند، ہاتھ پیر میں حرکت بند، صرف نگاہ کام کر رہی ہے،
और दिल की धड़कन जारी है। ऐसे आलम में वो इंसान सोचता है अपने सारे जिंदगी के पाप को, गुनाहों को, खताओं को, और डरता है और कहता है निगाहों निगाह में, निगाहों निगाह में, ए मेरे मौला, ए मेरे परवरदिगार, ए सारी दुनिया को बनाने वाले, ए सब मर करके तेरी बारगाह में जाने वाले हैं मेरे परवरदिगार, अब मैं भी मर रहा हूँ और मर करके तेरी बारगाह में आने वाला हूँ। ऐ मेरे परवरदिगार, मैंने सारी जिंदगी गुनाह किए, पाप किए, खताएं की है, कभी तेरी फरमा बरदारी नहीं की, मौला मैं तेरी बारगाह में आऊंगा, क्या मुंह दिखाऊंगा, क्या मैं कहूंगा, ए मेरे अल्लाह अब तो हाथ भी नहीं उठा सकता, चल करके मस्जिद भी नहीं जा सकता, मैं अपनी जबान से तौबे के जुमले भी नहीं कह सकता, निगाहों निगाह में खौफे खुदा में अल्लाह से डर रहा है, आंसू बह रहे हैं निगाहों से, कहता है परवरदिगार मैं तेरा गुनहगार बंदा इस आलम में तेरे खौफ से डर रहा हूँ, तेरी पकड़ से डर रहा हूँ, तेरे अजाब से डर रहा हूँ, मौला तेरा डर मुझे दिल ही दिल में खाए जा रहा है, मौला मैं तेरी बारगाह में सच्चे दिल से तौबा करता हूँ, और उसी आलम में उसके निगाहों से आंसू बहते हैं। परवरदिगार फरमाता है, ऐ मेरे फरिश्तों, मेरा ये बंदा इस आखिरी घड़ी में मेरे खौफ से लरस रहा है, डर रहा है, इसके आंखों से मेरे डर की वजह से आंसू बह रहे हैं, जब मेरा बंदा मुझसे डर गया है तो फिर मुझे मेरी रहमत को गवारा नहीं है कि मैं अपने बंदे को ना बख्शूं, जब ये डर गया है तो इसी डर की बुनियाद पर मैं सारी जिंदगी के गुनाहों को मैं बख्श करके माफ। अल्लाह से डरा करो, अल्लाह के डर में वो पावर है, अल्लाह के डर के अंदर वो ताकत है कि इंसान बड़ा से बड़ा गुनहगार पापी हो उसे तौबा की तौफीक नसीब होती है। इसलिए अपने रब से डरो और अपने तसव्वुर में हर वक्त ये ख्याल किया करो, मेरा परवरदिगार मुझे हर हाल में चाहे जो भी मैं करूं जहां भी रहूं मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। जब ये दिल के अंदर तसव्वुर करोगे गुनाहों से बच जाओगे। और नबी ने दूसरी बात क्या इरशाद फरमाई, नबी ने इरशाद फरमाई ये बात कि हुस्ने अखलाक, हुस्ने अखलाक। अब मैं एक मिसाल दे देता हूँ, आपके इलाके के बड़े ही मशहूर उस्तादुल हफाज, कई सौ हजारों की तादाद से ऊपर हजरत हाफिज अजीजुर रहमान साहब के शागिर्द हैं, अपने घर में तो एक जमाने से ये पढ़ा रहे हैं, और आज कई बरस से अल जामियतुल हमीदिया शकर तालाब खान का है हमीदिया के हिफ्ज के उस्ताद हैं, कितने बच्चे इनसे हाफिज़े कुरान बन गए पढ़ करके, और फिर उन्होंने कितने को हाफिज़े कुरान बना दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह बड़े नेक आदमी है, हाफिज़े कुरान है, हाजी साहब भी है, एक मरतबा नहीं दो दो मरतबा हज किया है। और एक पते की बात और बता दूं, आप लोग सोचते होंगे कि रब्बानी मियाँ कितने बड़े हो गए, रब्बानी मियाँ कितने बड़े हैं, मगर जानते हो मैं चाहे जितना भी बड़ा हो जाऊं, एक बहुत बड़ी हकीकत बताऊं, हाफिज अजीजुर रहमान साहब वो शख्सियत हैं जिन्होंने मुझे गोद में खिलाया है, सुभान अल्लाह, जिन्होंने मुझे गोद में खिलाया है, जिनकी उंगली मैंने पकड़ के चलना सीखा है, इन्होंने मुझे अपनी गोद में खिलाया, मेरे वालिद के बड़े अच्छे दोस्तों में से है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह हाफिज साहब को उम्र में और बरकती अता फरमाए, सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमाए, परवरदिगार आलम इन्हें हर बला मुसीबत से मामून व महफूज रखे, बड़े नेक आदमी है, मैं बचपन से जानता हूँ, मैंने बस इतना कह दिया ना, बस यही जान लो कि मुझे इन्होंने गोद में खिलाया है, मैंने इनकी उंगली पकड़ करके चलना सीखा है, उस वक्त से बचपन से मेरा और हाफिज साहब का रिश्ता है। हाफिज अजीज रहमान साहब बड़े नेक आदमी, हाफिज़े कुरान है, हाजी साहब भी है, और अल्हम्दुलिल्लाह वालिद भी आलिम दीन है और बेटा भी आलिम दीन है, सुभान अल्लाह, और खुद हाफिज़े कुरान, सुभान अल्लाह,
और आप जानते ही हो हाफिज़े कुरान का मर्तबा क्या है। मिसाल दे रहा हूँ, मिसाल दे रहा हूँ, वरना किसका क्या अंजाम होगा कोई नहीं जानता अपने अंजाम को। महशर का मैदान, महशर का मैदान है, मीज़ाने अमल कायम है, हर कोई अपनी बारी पर जा रहा है, नामे अमल तोले जा रहे हैं। हाफिज अजीजुर रहमान साहब क़िबला का भी नंबर आया, मीज़ाने अमल पर खड़े किए गए। हाफिज साहब के तमाम दफ्तर रे अमल को खोला गया, फरिश्तों ने खोला, नेकियों को दाहिने तरफ, गुनाहों को बाएं तरफ रखते चले गए, मगर अल्हम्दुलिल्लाह हजारों शागिर्दों का पढ़ा हुआ, खुद अपना पढ़ा हुआ तिलावत कुरान, शिफात कुरान, शिफात नबी, ये सब है साथ में, शिफात काबा इनके साथ, शिफात कुरान भी इनके साथ, शिफात नबी भी इनके साथ, हजारों शागिर्दों का पढ़ा हुआ भी इनके साथ, खुद अपना पढ़ा हुआ भी इनके साथ, ये सब इनके काम आया, और इनका नाम आमाल का दाहिना पलरा ऊपर को गया, और अल्लाह ने इरशाद फरमाया, फरिश्तों अजीजुर रहमान का नाम आमाल उसके दाहिने हाथ में दे दो, जन्नत की खुशखबरी सुना दो, जनाबे हाफिज अजीजुर रहमान साहब नाम आमाल दाहिने हाथ में लेकर जैसे ही खुशी खुशी आगे बढ़े, पीछे से आवाज आई, हाफिज बाबा। हाफिज जी रुक गए, पीछे मुड़ करके देखा, पीछे मुड़ करके देखा, देखा कि मेरे मोहल्ले का एक आदमी खड़ा है, आवाज दे रहा है, का क्या बात, का हाफिज जी पहचाना नहीं, का पहचान रहा हूं तू मेरे मोहल्ले का है, का तो हाफिज जी आप जन्नत में जाओगे मैं जहन्नम में, का दुनिया में बहुत समझाता था नमाज पढ़, रोजे रख, नबी को मान, नबी पर दुरूद सलाम पढ़, नबी का उठते बैठते नाम लिया कर, नबी से इश्क कर, नबी से मोहब्बत कर, दुनिया में मेरी बात नहीं माना, आज जहन्नम में जा रहा है तो मैं क्या करूं, कहने लगा ऐसे कैसे कह करके चले जाओगे कि मैं क्या करूं। याद करिए, एक दिन मस्जिद में आए जल्दी जल्दी घर से नमाज पढ़ने के लिए, आते आते गर्मी की वजह से जबान सूखने लगी, होंठ सूखने लगा, प्यास से गला सूखने लगा, मैंने जल्दी से अपने घर करके एक बोतल ठंडा पानी लेकर के आया, आपको पिलाया, मैंने दुनिया में जो ठंडा पानी पिलाया था उसका बदला मुझे आज चाहिए, बदला आज चाहिए, का क्या, का मुझे भी जन्नत में लेकर के चलिए, का अच्छा रुक जा, जैसे ही उसको लेकर के आगे बढ़े पीछे से दूसरे हाफिज जी, फिर मुड़ के देखा, का क्या बात, का पहचाना नहीं, का पहचान जाओ, कहा तो कहा आप जन्नत में मैं जहन्नम में, कहा तो मैं क्या करूं दुनिया में बहुत समझाया माना नहीं, कहा याद कीजिए एक दिन आप वजू करने के लिए मस्जिद में गए, वजू में वजू खाने में पानी नहीं था, मैंने अपने घर से लोटे में भर करके पानी ला करके दिया, आपने वजू बनाया, कहा हाँ मुझे याद है, कहा उसका बदला मुझे आज चाहिए। एक तीसरा आदमी आगे बढ़ा कहने लगा याद कीजिए शकर तालाब से पढ़ा करके आ रहे थे, कोई पैदल आप आ रहे थे, छोड़ने वाला नहीं था, मैंने अपनी गाड़ी पर बिठा कर आपको ला करके घर तक छोड़ा था। यो चौथा आदमी आया कहने लगा आप बीमार थे, मैंने दवा ला करके दी, किसी ने कहा आप जरूरतमंद थे, मैंने पैसा ला करके दिया, किसी ने कहा मैंने खाना खिलाया, किसी ने कहा मैंने तोहफे दिए, किसी ने कहा मैं डॉक्टर के यहाँ लेकर के गया। इस तरीके से करते करते कई दर्जन लोग खड़े हो गए और सबने गिनाना शुरू कर दिया, मैंने पानी पिलाया था, मैंने खाना खिलाया था, मैंने गाड़ी पर बिठाया था, मैंने दवा ला करके दी थी, मैंने वजू का पानी दिया था, मैंने सहारा दिया था, मैंने आपका झोला उठाया था, मैंने आपका बोझ उठाया था। हाफिज साहब कहने लगे तो मैं क्या करूं, कहा दुनिया में मैंने ये नेक काम आपके साथ किया, घर के भूल गया, बदला नहीं लिया, मगर आज महशर के मैदान में दुनिया में किए हुए उस नेक अमल का बदला, उस हुस्ने अखलाक का बदला चाहिए। हाफिज साहब ने कहा रुक जाओ, सबको साथ में लिया, रब की बार
दरगाह में पहुंचे। मेरे परवरदिगार, मेरे साथ जो ये लोग हैं, इसमें से किसी ने मुझे पानी पिलाया है, किसी ने वजू कराया, किसी ने गाड़ी पर बिठाया, किसी ने खाना खिलाया, किसी ने मदद की है, किसी ने सहारा दिया है। मौला दुनिया में इन्होंने मेरे साथ उसने अखलाक किया, बदला नहीं लिया, आज बदला मांग रहे हैं। परवरदिगार इरशाद फरमाएगा, ओ अजीजुर रहमान तू क्या चाहता है, तेरी रजा क्या है। हाफिज अजीजुर रहमान कहेंगे, मौला मेरी रजा ये है इन सब को बख्श दिया जाए और जन्नत में मेरे साथ दाखला कर दिया जाए। रब फरमाएगा, अजीजुर रहमान अगर यही है तेरी रजा तो मेरी भी यही है रजा, तू भी जन्नत में जा, इन सब को अपने साथ में लेकर के चला जा। क्या पता चला, दुनिया में नेकी करोगे, हुस्ने अखलाक करोगे, काम कहाँ आएगा, काम कहाँ आएगा बोलो, आखिरत में। पानी पिलाने से, खाना खिलाने से, सलाम करने से, मुस्कुरा करके मिलने से, खैरियत पूछने से, किसी की मदद करने से, किसी का सहारा बनने से, कभी भी पीछे ना हटा करो। दुनिया में नेकी करोगे, काम आखरत के दिन आएगा। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, सबसे ज्यादा कसरत से जिस अमल की बुनियाद पर लोग जन्नत में जाएंगे वो है खौफे खुदा और उसने अखलाक। हदीस पाक का आखिरी टुकड़ा इंशाअल्लाह फिर कभी बयान कर दूंगा। आपने बुलाया, याद किया, जिंदगी ने वफा किया। जाते जाते बस इतना कहूँगा, मेरे जिगर के टुकड़ों, इमामुल अंबिया के गुलामों, नबी की मीलाद मनाने वालों, नमाज पंजगाना की पाबंदी किया करो। बोलो इंशाअल्लाह, नमाज पंजगाना की पाबंदी करो। अल्लाह जब किसी बंदों से नाराज होता है ना, तो रोजी नहीं छीनता, खाना पीना नहीं छीनता, दौलत नहीं छीनता, औलाद नहीं छीनता, घर बार नहीं छीनता। अल्लाह जब अपने किसी बंदे से नाराज होता है तो उससे सजदे की तौफीक छीन लेता है, सजदे की तौफीक छीन लेता है। अगर आप सजदा नहीं करते हो तो ये इस बात की दलील है कि अल्लाह आपसे नाराज है। अल्लाह को राजी करो, अल्लाह से दुआ करो, मौला मुझसे सारी नेमतें ले ले मगर दौलत ईमान और अपनी बारगाह में सजदे की नेमत मुझे अता फरमा दे। ईमान क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इश्के नबी का नाम ईमान है, मोहब्बत रसूल का नाम ईमान है। और जिसके पास ये दौलत हो, अगर वो अपने सर को रब की बारगाह में झुका दे तो यहाँ भी कामयाब है, वहाँ भी कामयाब है। वह आखिर दावाना अनिल الحمد لله رب العالمين وما علينا الا البلاغ السلام عليكم।